भरती ता बेहदा रानी रोए टक्करमा वो सके पतिव्रता ये जावे हो मेरे राम जी हो मेरे राम जी वो सरदया पाप का दादा लक्ष्मी की रागनी है भाई नु कौन दो रहा था जोड़ रखी हो नींद में कोई रह पड़ी थी माटी पतिव्रता जोड़े में पाटी नींद में कोई रह पड़ी थी माटी पतिव्रता जोड़े में पाटी शारी कटी बिना कसूर हो दीप पत्थर दिल पे दूध रानी रोवे की जरूर वो गर्मी में मजबूर चाहते मैं हूर ठेगा साहब 500 रुपए से आशीर्वाद देते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद है। धन्यवाद भाई रोहिला साहब 100 रुपए देते हैं, धन्यवाद। मेरे बड़े भाई कविंद्र उर्फ मेजर मकराना गांव से 100 रुपए से आशीर्वाद देते हैं, धन्यवाद। भाई मनीष सांकरोड से 100 रुपए से आशीर्वाद देते हैं, धन्यवाद। भाई ने 100 रुपए से और मान सम्मान किया, धन्यवाद। कबीरो तांजी 100 रुपए से अपने बच्चे को आशीर्वाद देते, धन्यवाद। राकेश पहलवान जी 500 रुपए से आशीर्वाद देते, धन्यवाद। भाई राजेश फौजी 100 रुपए से आशीर्वाद देते, धन्यवाद। आदरणीय कालू मालपोस गांव से 100 रुपए से आशीर्वाद देते, धन्यवाद। राकेश शर्मा जी 100 रुपए से आशीर्वाद देते, धन्यवाद। ले भाई, जिसका आयोजन कमेटी को और पूरी पब्लिक को, और ये कैमरा बटे जिस चीज का इंतजार था वो दौर आप लोगों के बीच में शुरू। और लोगों, ये पक्की रंगकाट है। रंगकाट मतलब वो दौर पहुंचा जाएगा। मतलब पहले कहा था कि बहुत से बनाए से फनकार बोंद ने आंकड़े को माऊ दावेदार बोंद ने और बिना टेरा की भाषण वाली कार बोंद नहीं भी बनाए थे मनमन मेरा पट्टे। तो भाई आप लोगों ने शांति से सुनना है और इतना करना है कुणसा के कितना का लवा गया, क्योंकि पूरा तो यूं नहीं आना कोशिश करेंगे पूरे की चौथी दाई। बाकी शुरू में नहीं यावल और शुरू में ला के आप निर्णायक हो, आप ही फैसला करेंगे। आपने जो देखा कुणसे के में कितना गया फिर बता दियो। और वो छोटा भाई और वो बात सही ना, कैसे एक प्रयास है कैसे फोन मिला दी और उधर का वो लेडीज सुनाएगी। फिर इसका आया था मैं तेरे
मनुष्य मारणी पैरण खाचरी नौटंकी के पैरण खाचर हार बड़ा बड़े गोरखा मेरे राम जी ओ मेरे राम जी मैं गाना बंद करूं बाय जाऊं गा तो लियो मैं आखा समझो कल क्या तना बैठू मन दौड़ेगा त्योहार हाथी ला गया रे मन पल्लेगा हमारी कोशिश देखियो क्या परसेंट है पर गाना तो हमें भी है पापा जी के साथ है रंगकाट देखना टेक कहां से आएगी फिर तबीयत देख देख खुश होती तबीयत देख देख खुश होती एक एक मोती सचा ला दिया एक एक मोती सचा ला दिया मेरे राम जी कतरा ये सभी लच्छा ला दिया और बूढ़ा छोड़ गया छला दिया लता ये समझो लगा मेरे राम जी मेरा गाऊं मेरा गायू मैं तो सुनो फिर मैं लायक तरह हूँ अगली कली छोड़े की सुनो फिर पकड़ाएंगे कितनी का होगा सुने भाई बाबा जी की सुने के क्यों क्या मेरी ये कम से भैया दूसरा पे दोष नहीं दे यार मैं मेरी बात सुनो उन बातें तय विकास पहुंचा नहीं है जिन बातें रागनी जिन भूलना ही मन गाई है पापा जी कहे थे क्यों हो जाए तो न्यू सोच के भूल की रागनी है लखमे की रागनी गा रखी है हमने और मेरे मालन में री कहेगा खूब भागेगा मालन में तो ये हो है राम जी फिर न्यू कह जाए हम भी न्यू कराएंगे पर ठीक से बड़ा भाई है शर्माते तेरा सब कुछ टेक फिर सुनिए शरप दरिया पाप का भार मेरे राम शरप दरिया पाप का भार सूती छोड़ गई बेकार जिंदगी भर की बेकार रानी रोए टक्कर मार वो सती पति बरताना तेरे जाबे बड़ हो मेरे राम जी हो मेरे राम जी ओरे होता तो भूल करी तीम धोखा खा गया मैं बेईमान छोड़ के आ गया वो भूल करी तीम धोखा खा गया मैं बेईमान छोड़ के आ गया मेरे से कोई मेरा लगा हाथ हो अपना खो बैठेगी बात हो उसने नहीं रे किसे का साथ वह पिया पिया दिन रात करे ना बात करे ना अरे बड़ मर बड़ मर बड़ मर बड़ मर बड़ मर बड़ मर चल मरा बाप का
डॉक्टर उजर में 50 रुपए से मान सम्मान आशीर्वाद दिया, धन्यवाद। 100 रुपए मेरे बड़े भाई नानूराम जांडली गांव से 100 रुपए से अपने छोटे भाई को आशीर्वाद देते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे लिए बहुत आदरणीय, बहुत अच्छे लेखक कवि रोहतान जी 100 रुपए से और आशीर्वाद देते, धन्यवाद। 20 रुपए से भाई ने मान सम्मान किया, बहुत बहुत धन्यवाद है, धन्यवाद। दीपक एक उड़ता ही ना पहुंचे बच्चे रंग काचे या कमेटी भी जाने है हर बेला आयोजन करवाए आर पार बोंदनाड़ आर पार हो रहे ये जानते हैं रंग काट जय मंगन अपन न्यू करके गाय दी इतने बोल तेरी रागनी में इतनी मेरी मौत मिलकर हो गया वो तो मिलकर हो गया। रंग काट होता है उसके साथ प्रयास करना। देख मेरा तेरे जितने बोलना ही रागनी याद कोन्या ने ठीक है मैं तेरा स्वागत करता हूँ और फिर मत एक छोटी ने छोड़ने की कोशिश करना गया जिस टाइम में मगाऊंगा ना रागनी की चारों कली खत्म होंगी टेक में आया थारे कोशिश करियो पहले मैं टेक में रही दीजू की कोशिश कराएंगे अरे बोलने वापस माफी दे दियो अगर री मान लेने रागनी आगा वर्तान देखना ये कहां से ये रोल की रागनी नहीं है। इन लोगों ने सांग देखे जैसे दादा मांगे राम की रागनी आया करती देश मालवा राजपुताना वह रोल की कोन्या वह भूमिका की वह सीन की रागनी है। सीन को हमेशा सांगी कहता है वो पब्लिक को कह रहा है या एरी माल लेने कह रहा है बाकी एरी माल लेने में तुमने कह लूंगा। जो बोला रे आया था रे लो कोई सारी कह दूं मेरे राम जी आया था मैं अरे ठहरण था तेरे मन समारी लोग पैरण था तेरी अरे नौटंकी के रे पैरण खाचरी अरे बयारे बड़े जोर का दिया फूल हजारी अरे फूल हजारी और दिल की प्यारी पर चले दो अखा में शाही वाले और लंबी नाड़ हूर की हाले जैसे गरद ना मोर का अरे मोर का भाई महेश 100 रुपये समान हौसला अफजाई करते हैं बार बार। भाई राकेश पहलवान 100 रुपये समान हौसला अफजाई करते हैं स्टेज पर थोड़ी देर से पहुंचे स्वागत है थाम जी सालो जब घुमाया कर कैमरा मन ना घुमाया जो अरे भाई एक बार भाई विकास के नाम की ओर बताओ क्या बात बहुत बढ़िया है भाई।
कलूने गई थी नींद की घूटी आर कन आँख फूटी कलूने गई थी नींद की घूटी आर कन आँख फूटी घर कर दे होगी पानी भर के क्या क्या होगी पानी भर के करके ऊंचा नीचा देखा नादर खदके ने शीशा देखा लटपट बाग बगीचा देखा रंग सामने की लोर का जोर का अरे रे जोर का और तो ठीक थी देख जरा ही लवा लग गए हैं भाई ताड़ी बजा रहे ये है न्याय प्रिय है जरा ना ही लगता ये ना कर दे वो 3 हाथ जरूर उठे कम गाड़ी मछली याद आ रहे हो गए वो तो और जा लिया सुनिए भाई सुनिए हाँ गाड़ी प्याणी की देन है सबकी हमारी तो गाड़ी भी प्याणी है बरिया करा की हाँ हाँ क्यों भरा है मेरा शिक्षा बोर्ड है बयानी भरी नॉलेज है इतनी कुछ कह रहा हूँ कि जन्म ले रखा है बयानी में और लखनी चंद की साढ़े था मन का साथ छूटा बचपन का लखनी चंद की साढ़े था मन का साथ छूटा बचपन का बनवास युग करेगा सत्यानाश भोगी बरास ना जीवन की आस वलंगे सांस भरेगा अरे बड़ मर बड़ मर बड़ मर बड़ मर बड़ मर छोड़ गई बेटा जिंदगी भर की बेकार दादा राजपाड़ी बागी गांव से बहुत संस्कृति प्रेमी 50 रुपए से मान सम्मान आशीर्वाद देते हैं भाई ने मान सम्मान किया बहुत बहुत धन्यवाद है धन्यवाद।
मुझे रब जो कहे तुझे छोड़ दूं, तुझे छोड़ दूं, तुझे छोड़, हो मुझे रब जो कहे तुझे छोड़ दूं, तुझे छोड़ दूं, ओ मुझे रब जो कहे तुझे छोड़ दूं, ऐसे रब की ऐसे रब की बंदगी ना छोड़ो, ऐसे रब की बंदगी ना छोड़ो। रंका चाहिए। अगर आपने जैसे मुझे कहा कि नहीं, अगर गौर से सुना होगा तो ये अंतरा थोड़े अलग ढंग से है। बहुत बहुत धन्यवाद, भाई ने मान सम्मान किया। अलग ढंग से कैसे? भाई आ जाओ बजिंदर भाई। मेरे बहुत से आदरणीय हरियाणा पुलिस से हमारे अभिन्न मित्र भाई बजिंदर सिंह, भाई शुभराम जी और भाई का क्या नाम बता के थे? संदीप भाई, दोनों प्रेमी 500 और 100 रुपए से यानी कि 700 रुपए से मान सम्मान हौसला अफजाई करते हैं। प्रेमी को बार बार धन्यवाद करते हैं। धन्यवाद है, धन्यवाद। ये भाई साहब मान सम्मान के करके गए, बार बार धन्यवाद है, धन्यवाद। बजाओ उस्ताद जो। शरणा बोल मचाइए गजब सा भरना, बोल मचाइए गजब सा भरना। मरना होगा पिछले दर्जे जो बन बादल की जू कर से मरना होगा। कठोर का बड़े जोर का ओ नील नैनो वाला की कबूतर प्याला की कबूतर करते जो बारे पे और गरीब सारे से लूट गवारे से